दोस्तों आपने बर्मुडा ट्रायंगल के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जापान में इसका छोटा भाई भी रहता है जिसे द ड्रैगन्स ट्रायंगल कहा जाता है। जापान के लोग इसे मानोमी कहते हैं, जिसका अर्थ है द डेविल सी। और वहाँ के लोगों का यह मानना है कि उस हिस्से में ड्रैगन्स रहते हैं जो अपनी सांसों से ही समुद्र में भयानक तूफान ला देते हैं। इस मिस्ट्री को एक्सप्लोर करने के लिए जापान ने एक मिशन के चलते अपने 30 साइंटिस्टों को भी यहाँ भेजा, लेकिन उनकी भी शिप तूफान की वजह से डूब गई और इस इंसिडेंट के बाद जापान की गवर्नमेंट ने रिसर्च बंद कर दिया। दोस्तों आपको क्या लगता है, ये कमेंट में बताओ।